पिंक सिटी प्रेस क्लब के 27वें स्थापना दिवस पर क्लब परिसर में 3 दिवसीय स्थापना दिवस समारोह की शुरुआत में पहले दिन फोटोग्राफिक प्रदर्शनी व रंगारंग सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन हुआ, जिसमें क्लब सदस्यों ने सपरिवार बड़ी संख्या में भागीदारी की। इस अवसर पर क्लब परिसर रंगारंग रोशनी से सरोबार हो उठा। आज हमारे पिंक सिटी प्रेस क्लब का 27वां स्थापना दिवस हमने बड़ा धूमधाम और जिसे कहते हैं खुशनुमा तरीके से सेलिब्रेट किया। 3 दिन ये कार्यक्रम चलेगा। आज 21 अक्टूबर को शाम को 7 बजे लाइटिंग का उद्घाटन हम लोगों ने किया। 22 तारीख को हमारा कल सांस्कृतिक कार्यक्रम है, वही शाम को 7 बजे हमने परिवार सहित सारे मेम्बरों को आमंत्रित किया उस कार्यक्रम में। 23 अक्टूबर को हम उन पत्रकारों का सम्मान करेंगे, हमारे प्रेस क्लब से जुड़े हुए साथी, जिन्होंने अपनी खबरों से शासन प्रशासन सत्ता और व्यवस्था को हिलाने की चेष्टा अपनी खबरों के माध्यम से की है। सरकार को एक्शन लेना पड़ा, सरकार को बैकफुट पे आना पड़ा। ऐसी जो खबरें हैं उनको हम चयनित करके पत्रकार सम्मान समारोह में ऐसे सभी हमारे जो साथी हैं प्रिंट मीडिया के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के फोटोग्राफर साथी हैं उनका हम सम्मान करेंगे 23 अक्टूबर को। क्लब परिसर में आयोजित फोटोग्राफिक एग्जीबिशन में प्रेस फोटोग्राफर्स के उन बेहतरीन फोटोग्राफ्स आर्ट गैलरी की भांति प्रदर्शित हुए। क्लब परिसर की दीवारें फोटोग्राफ्स के माध्यम से यादगार लम्हों को बयां कर रही थी। एक एक फोटोग्राफ्स अपने आप में हजार शब्दों को बयां कर रहा है। पिंक सिटी प्रेस क्लब में सालों बाद फोटोग्राफी प्रदर्शन लगी है और जिस तरह का इस बार चित्र और यह सब आप देख रहे हैं ऐसा लग रहा है कि कला दरगाह में है। तो इसके लिए सभी फोटोग्राफर से काफ़ी मेहनत की और हम चाहते थे नायाब स्तर की फोटोग्राफी प्रदर्शनी हो और उसमें हम काफ़ी हद तक कामयाब रहे। मैं सभी फोटोग्राफर साथियों को इस प्रदर्शनी नजरिया के लिए साधुवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ। प्रदर्शनी 3 दिन चलेगी। फोटो प्रिंट्स निःशुल्क टीटू प्रिंट्स की ओर से क्लब को उपलब्ध कराए गए, जिसके लिए अध्यक्ष ने टीटू प्रिंट्स का भी आभार जताया। सत्ताईसवें स्थापना दिवस के पहले दिन सायंकाल लोक गायकी व लोक नृत्यों की बेहतरीन प्रस्तुति लोक कलाकारों ने दी। आइए आप भी देखिए और लुत्फ उठाइए रंगारंग सांस्कृतिक संध्या का। Thank you.
Thank you.
I'm gonna go
Yeah.